अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब दोस्तों को अगेन खुश आमदीद कहता हूँ एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा पेशावरी कढ़ाई, जो मटन और चिकन कढ़ाई है। तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि चिकन कढ़ाई और मटन कढ़ाई किस तरह बनाते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, बिल्कुल खालिश तरीका है पेशावर का। तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह मोर इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है इस चैनल पे। उधर तैयार है बेटर है। पार्सल में वो दे बंद करते के 2 किलो का देखो। हाँ ऐसा क्या वाला सबसे सुबह
Verdade,